सत्य सर को। A big hello and welcome to the inaugural episode of Fitness Fanatics, this brand new show on our One Place Sports Networks that caters to all the fitness geeks and the fanatics out there. The show entails either a live workout demonstration that's going to last about 45 to 60 minutes, that's conducted by one of our many in-house fitness experts, or we bring a fitness expert to have a very candid one-on-one discussion with such that you can pose any fitness or any nutrition related question to that expert. The guest that we have on board today is none other than Satyajit Chaurasia, who's considered to be the ace of bodybuilding and has trained various celebrities, the who's who of Bollywood. But before I actually bring Satyajit to the front stage, let's just play a very small clip which highlights how instrumental Satyajit has been in shaping the physiques of the who's who of Bollywood, the creme de la creme of Bollywood. Satya sir, welcome to the show. Long time no see. Hey Anubhav, how are you? Doing well, doing well. एक महीने पहले ही आपसे बात हुई थी. हाँ जी. All good? Your side? All good. You look younger since we spoke. Yeah. What's the secret? 2 hours of cardio daily. Working out. Lovely. Lovely. Nothing else to do. I'm pretty sure there are lots of other secrets that all our viewers will force you to spill the beans on. So, अपने viewers को बस reiterate करता हूँ कि this is supposed to be a Q&A format, like an AMA, like an Ask Me Anything. Satyajit sir has been a fitness trainer for many, many years, and he's trained some of the best in the business: Aamir Khan, Hrithik Roshan, Isha Deol, Manoj Vajpayee, you name it, and he's trained that person. As you can see from the images, I certainly have lots of questions for him, jo main unse poochte rahunga. But this is an appeal to you to ask any questions that you may have regarding fitness, regarding nutrition. So if you're a fitness geek, if you're looking to get fitter, if you're looking to become a fitness geek, then this is definitely the session that you should be tuned into. So over the course of the next 40 to 45 minutes, we will be picking Satya sir's brain. Sir, as the host of the show, I think I get the privilege and the luxury and the liberty to ask you the first question. सबसे पहले मैं ये पूछना चाहूँगा. Hello. You can still hear me clearly, right? I can hear you now. Fantastic, yeah. Fantastic. मैं ये बोल रहा था, you know, as the host of the show, I think मेरा अधिकार बनता है कि मैं आपसे सबसे पहले questions पूछूं. But again, our viewers should definitely keep asking questions that they might have. The first question, sir, that I have for you is that. Of course, lots of people now look at you as an inspiration, right? In the world, in the realm of bodybuilding. But जब आप अपनी bodybuilding journey शुरुआत कर रहे थे, who were some of the people that you looked up to? I got very inspired with Arnold Schwarzenegger, Arnold, and obviously Sylvester Stallone and Van Damme. You know, these three people I really look like my role model, and I got really inspired with these people a lot in my school days. Sir, are you sure that you were inspired by them, or were they inspired by you? I was quite young at that time, and Arnold was the king. Still, he is a legend. So these people really inspired me, and my life changed because. I did something manifested that I have to be reach somewhere in life, and I love bodybuilding. So let's do something in this field only, because this is my passion, to transform people, to change their lives, and to see them on the screen, and that's a good high for me. So I love my work, I love my job, and it's a very unique and a very different profession what I am in. So yeah, I enjoy a lot, yeah. And
Absolutely, sir. आपने जैसे कहा, you know, you love changing the lives of people, you love transforming them. I'm pretty sure the people who are tuned in to this live broadcast on our Play Sports networks will definitely gain a lot from this discussion. And who knows, you know, this might be the genesis of their own personal transformation. Now, exactly, sir. एक और question है जो हमारे viewers से आ रहे हैं. तो सर काफी जन थोड़ी कंफ्यूज्ड है विद रिगार्ड टू TDEE, टोटल डेली एनर्जी एक्सपेंडिचर, मैक्रोस क्या होता है, ये सब कॉन्सेप्ट्स मतलब काफी सुनने में आते हैं, बट पीपल डोंट क्वाइट नो एग्जैक्टली व्हाट द टेक्निकल डिटेल्स आर. कैन यू एक्सप्लेन एट अ हाई लेवल टू अ रुकी व्हाट मैक्रोस, व्हाट TDEE एक्चुअली मींस? सी, दीस आर द फॉर्मूलास, दैट इज फाइन, बट यू नीड टू इवैल्यूएट हाउ मच कैलोरीज और हाउ मच exercise you are putting in and how much you're burning it. So basically those counts are my experience that jo khaya hai wo jalana zaruri hai. So aap acha khasa fitness hasil kar sakte hain within 2-3 months. So it depends what you're eating and how you're training. So what you just said, EEO, I really frankly don't know much about it, but these are the formula new things which is coming in the market, but according to me jo khaya hai usse jalana zaruri hai, aur yeah, that's the mantra I give to a lot of people on the board. Understood. Aur sir aajkal kafi log keh rahe hai, I don't know, ye fad hai, ye rumors hai, ye मतलब इसमें कितनी सच बात है. अ लॉट ऑफ पीपल टॉक अबाउट अवॉइडिंग आटा व्हिच इज व्हीट फॉर अ इंग्लिश ऑडियंस, एंड अ लॉट ऑफ पीपल आल्सो टॉकिंग अबाउट अवॉइडिंग डेयरी प्रोडक्ट्स. सो नॉट जस्ट पीपल हु आर लैक्टोज इनटॉलरेंट बट एवरीवन परहैप्स यू नो आर सजेस्टेड अवॉइडिंग डेयरी प्रोडक्ट्स. कैन यू टेल अस व्हाट माइट बी सम ऑफ द इश्यूज एसोसिएटेड विद द कंजम्पशन ऑफ व्हीट आटा एंड एसोसिएटेड विद द कंजम्पशन ऑफ डेयरी प्रोडक्ट्स? डेयरी प्रोडक्ट्स, see the new theory, the science says that gluten is not good when you are looking at a very lean chiseled and defined body. So hum log bachpan se aata hi kha rahe hain, so aata has lot of gluten in it. So gluten is not good for your stomach kyunki wo chipak jata hai stomach mein. Agar gluten nahi rahega to easily pass ho jayega. तो ग्लूटेन इसलिए अवॉइड करते हैं, और इट्स वेरी इजी टू स्विच ऑन फ्रॉम आटा टू ज्वार, बाजरी, नाचनी, व्हाटएवर अदर ग्रेन्स आर अवेलेबल. सो दैट इज वेरी हेल्दी. इफ यू लीव आटा एंड मैदा, ट्रस्ट मी, लॉट ऑफ चेंजेस कैन हैपन वेरी सून. राइट. एंड डेयरी, दे से व्हेन यू फील ब्लोटेड एंड यू गेन वेट, योर बॉडी फैट परसेंटेज इंक्रीजेस व्हेन यू आर ईटिंग हैविंग लॉट्स ऑफ डेयरी. So according to me, see, curd is fine. Curd is fine. छाछ जो हम लोग पीते हैं वो भी ठीक है, लेकिन हमें दूध और ये सब चीज अवॉइड करनी चाहिए अगर हम वेट लॉस देख रहे हैं या हम लीन बनना चाहते हैं. लेकिन डेयरी बच्चों के लिए अच्छा है, जो छोटे मीन्स 12-13-14 साल तक की, क्योंकि एक राइट अमाउंट ऑफ कैल्शियम एंड राइट अमाउंट ऑफ बैलेंस्ड फूड आपको दूध में मिलता है. तो टिल दैट एज इट्स फाइन. अदरवाइज इफ यू रियली लुकिंग टू बिकम वेरी लीन, सो ग्लूटेन एंड डेयरी वी हैव टू अवॉइड इट, एंड इट्स हेल्दी ऑल्सो. सो आप कर्ड्स एंड छाछ ले सकते हैं, लेकिन आप जो प्रॉपर दूध सुबह पीना है उठ के, वो कॉन्सेप्ट अभी चेंज हो गया है. दैट इज सी, अगर आपको दूध लेना ही है तो आप आलमंड मिल्क ले सकते हैं, सोया मिल्क ले सकते हैं, लेकिन हमें वो गाय भैंस का दूध नहीं लेना है. तो आप थोड़े से ज्यादा हेल्दी रहेंगे, आपके कोलेस्ट्रॉल बोल लो या आपका फैट परसेंटेज बोल लो, वो काफी ठीक रहेगा अगर ये दो चीज हम लोग अवॉइड करते हैं तो. Understood. Lovely, sir. एक और क्वेश्चन आया है सर, वेरी कॉमन क्वेश्चन, एंड आई एम प्रीटी श्योर अ लॉट ऑफ पीपल वुड बी डाइंग टू गेट द आंसर टू दिस क्वेश्चन. So Venkat has asked us, can you tell us a bit more about intermittent fasting? Is it beneficial? So aapke raaye kafi schools of thought hai. I think most of the people are proponents of intermittent fasting, but some people might not agree with it. Some people say it depends upon your body type as well. So what are your thoughts on intermittent fasting and how beneficial? Hi Venkat, intermittent fasting is really good. Yeah, it's very healthy because
हमारे योगा में, आयुर्वेदा में, और ये कॉन्सेप्ट रहता है कि आप 15-16 घंटे की अगर फास्टिंग करते हैं तो आप काफी लंबा जिएंगे, आप मोटे नहीं होंगे। तो ये अभी वेस्ट में थोड़ा ये लोग जागे हैं तो इंटरमिटेंट पे उन्हें एक नाम दे दिया है कि इंटरमिटेंट फास्टिंग, लेकिन हमारे यहाँ काफी टाइम से ये चल रहा है कि आप अगर 12-15 घंटे का रेस्ट देते हैं स्टमक को, आप खाइए अच्छे से, लेकिन 12-15 घंटे का अगर आप रेस्ट देते हैं तो वो जो भी आपने एक्स्ट्रा कैलोरीज खाई है वो बॉडी यूज कर लेता है, ठीक है, और जो भी फिर आप खाते हैं वो आपका बॉडी इजीली फिर एब्जॉर्ब कर सकता है। तो ये एक राज की बात है और बहुत इजी है, आपको 2-3 दिन प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ट्रस्ट मी 15-16 घंटे आराम से निकल जाते हैं अगर आप ये करते हैं तो। आपको बहुत ट्रस्ट मी टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। आप अगर थोड़ी एक्सरसाइज भी कर रहे हैं तो आपका मसल काउंट बढ़ेगा, आपका फैट परसेंटेज उतरेगा। जो लोग काफी लोग वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा फॉर्मूला है और बहुत इजी भी है और बहुत हेल्दी भी है अकॉर्डिंग टू मी अनुभव। अंडरस्टूड, अंडरस्टूड सर। इसके प्रीवियस क्वेश्चन के आंसर में आपने कहा कि यू नो यू शुड अवॉइड ये गाय और भैंस का दूध, बट यू कैन हैव सोया मिल्क या आमंड मिल्क, राइट सर? अब आई डोंट नो कितनी सच बात है, अगेन यू आर द वन हु कैन एक्चुअली डीबंक लॉट्स ऑफ मिथ्स, सो आई विल आस्क यू दिस क्वेश्चन। तो काफी लोग कहते हैं कि यू नो सोय मिल्क, स्पेशली इफ मेल्स आर कंज्यूमिंग लॉट्स ऑफ सोय, देन उससे उनकी एस्ट्रोजन बढ़ती है। Is that true? Again, इसमें भी बहुत schools of thought है, मुझे कोई definitive study नहीं, it's a true thing. Yeah, अनुभव, वो सही बात है, लेकिन देखिए बहुत ज्यादा क्वांटिटी आप तो ले नहीं सकते हैं, ठीक है, और आपको हर थोड़े दिन में स्विच करना चाहिए डिफरेंट डिफरेंट फूड्स पे। आपने कभी सोया लिया एक महीना, आप उसका अगले महीना आप आलमंड मिल्क ले लीजिए, फिर आप लगे तो आप गाय के दूध पे भी आ सकते हैं जो जीरो फैट वाला रहता है, ठीक है, अगर आपको दूध का शौक है तो। नहीं तो हम लोग काफी बैलेंस डाइट में क्वेश्चन ये कि दूध अगर आप सोया से वो बढ़ता है सोया से वो एस्ट्रोजन लेवल बढ़ता है, किसी को सूट होता है और वो काफी टेस्टी भी होता है, मुझे बहुत पसंद है एक्चुअली सोया मिल्क, तो मैं वो लेता रहता हूँ और मुझे काफी फायदा भी होता है क्योंकि एक बार ले लिया तो आपको 2 घंटा भूख नहीं लगता है, You know. और आप इतनी ज्यादा क्वांटिटी में नहीं लेते हैं कि आपका एस्ट्रोजन लेवल बढ़ेगा। Understood. That's the answer. Understood. Understood. अब सर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है थोड़ा हटके है। We are also live on our Hello page, और Hello में भी हमारे अभी बहुत व्यूअर्स है, they asking us questions. I can't broadcast the question अभी, तो आपको स्क्रीन पे नहीं दिखेगा, but I'll read it out for you. And, and for those people who haven't quite checked out our Hello page, definitely check it out. तो ये क्वेश्चन आया है फ्रॉम राजेश रौनक एंड ही इज आस्किंग अस, कैन यू डिस्क्राइब व्हाट द एक्सपीरियंस वाज लाइक ट्रेनिंग आमिर खान एंड ऋतिक रोशन? सी द एक्सपीरियंस वाज अमेजिंग यार। दिस वाज बिफोर गजनी, राइट? दिस वाज ड्यूरिंग गजनी, दिस वाज द गजनी ट्रांसफॉर्मेशन व्हिच टुक 14 मंथ्स। हां हां, एंड आप सब लोग जानते हैं आमिर इज सच अ स्ट्रांग पर्सन इन हिज हेड, कि जो सोचते हैं वो करके दिखाते हैं, क्योंकि बॉडी बिल्डिंग करना और कंसिस्टेंट रहना और सब काम छोड़ के मेहनत करना बहुत इजी नहीं होता है, यू नो, उसके लिए एक माइंडसेट लगता है, एक माइंड पावर लगता है। तो आमिर राज बहुत अलग लेवल पे हैं क्योंकि वो बहुत कमिटेड हैं अपने काम से, बहुत ही सिंपल आदमी है, और किसी कोई चीज से अगर कमिटेड हो गए हैं तो वो लोग वो फिर पूरा 100% उसको देते हैं, 100% दिया, इसलिए ये नतीजा है जो गजनी में इतना अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन पॉसिबल हो सका। मुझे याद है गजनी के टाइम पे उन्होंने मुझे वो फिल्म दिखाई और बोली कि ये अगर आप बॉडी बना सकते हैं तो मैं ये फिल्म साइन करूंगा, नहीं तो कोई मतलब नहीं ये फिल्म साइन करके। मैं बोला सर आप 4 घंटे देंगे तो मैं एक अच्छा ट्रांसफॉर्मेशन इससे बेटर तो दे ही दूंगा जिसको 1 साल लगेगा। बोले डन, मैं सब छोड़ दूंगा, हम सिर्फ बॉडी बिल्डिंग करेंगे। तो वैसा माइंडसेट होना बहुत जरूरी है और ये लोगों का माइंडसेट बहुत स्ट्रांग है, इसलिए आज ये सबके दिलों पे राज कर रहे हैं, यू नो। तो आमिर इज अमेजिंग, वेरी स्ट्रांग हेडेड, वेरी वेरी प्रॉपर, वेरी प्रॉपर पर्सन, बहुत कम लोग मिलते हैं ऐसे लाइफ में, यू नो। एंड अब ऋतिक रोशन की बात करें तो मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो बहुत अच्छे इंसान हैं और सबको काफी हेल्प करते हैं, क्योंकि जैसे दिखते हैं
लोगों का एक परसेप्शन रहता है कि क्या होगा, कैसा आदमी होगा. ट्रस्ट मी, ही इज अ स्वीटहार्ट, ही इज सच अ नाइस पर्सन. मैं तो उनको एक डायलॉग मारता हूँ अक्सर कि यार तेरे को ही नहीं पता है तू ऋतिक रोशन है. ओके, दुनिया तेरे पीछे पागल हो रही है लेकिन तेरे को ही नहीं पता है तू ऋतिक रोशन है, क्योंकि ही इज सो डाउन टू अर्थ. सो वन ऑफ माय फर्स्ट मैन क्रशेस. Yeah, actually, he is very good looking, very good body, very a great dancer. So, ye combination, mehnat se against all odds, Anubhav, against all odds, unne hasil kiya hai, kyunki he was a very skinny guy. Uspe ek muscle, itna achha muscle mass develop karna, banana, bahut mushkil hota hai. Phir, bahut sare complications bhi the body mein, idhar toota hai, wo fracture hai, back mein problem hai. इतना एक्शन करना पड़ता है, इतना डांस प्रैक्टिस करना पड़ता है, फिर उसके ऊपर इतनी एक्सरसाइज करनी पड़ती है. तो एक अंदर से आपका यू नो एक क्या कहेंगे उसको, एक बहुत सॉलिड इंस्पिरेशन या मोटिवेशन आपको कोई एक फिल्म करती है. आप जब फिल्म के किरदार में घुसते हैं तो आपको बहुत सारी चीजें ईजी विजुलाइज होने लगती है कि अगर मैं ऐसा दिखूंगा तो ये फिल्म ऐसी बनेगी. ऐसी बनेगी तो लोग ये फिल्म फॉलो करेंगे, अच्छा पैसा जनरेट होगा, उनका करियर अच्छा जाएगा, एंड सबसे बड़ी बात लाखों करोड़ों फैन वो बना पाएंगे, या और फैन दूसरे लेवल पे जाएगा, दूसरी फिल्म में और दूसरे लेवल पे जाएगा. तो ये मोटिवेशन उनके पास रहता है, इसलिए ये काफी हद तक के जाके वो काम करते हैं. 100% सर, 100%. और एक चीज बोलना चाहूंगा बिफोर आई मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. हम लोग सत्य सर के साथ ऑलरेडी एक इन डेप्थ इंटरव्यू किए थे, दिस वाज अबाउट अ मंथ बैक, एंड वी हैव पोस्टेड वेरियस एपिसोड्स दैट वी कार्व्ड आउट फ्रॉम दैट इंटरव्यू इन द फॉर्म ऑफ शॉर्ट क्लिप्स, 3 to 4 minute क्लिप्स, टॉकिंग अबाउट फिटनेस एंड न्यूट्रिशन, मेंटल फिटनेस, टॉकिंग अबाउट अ लॉट ऑफ हिज एक्सपीरियंसेस ट्रेनिंग दीज बॉलीवुड सेलिब्रिटीज एंड वेरियस अदर clients that he has. So I would definitely recommend checking those out. So moving on to the next question, we have this question from one of our most loyal followers on our Facebook platform as well as our Hello platform, Diva Ganeriwal. Diva, if you're watching this, thank you so much for your question, and thank you so much for all the support that you've actually shown to the OnePlay Sports family. So Diva is asking us, what are the most basic exercises you think we should all do every day for beginners? I think it's a brilliant question, kyunki sir, kafi baar, at least mere experience mein kya hua tha, jab main first start kar raha tha, right? इतनी इंफॉर्मेशन थी, राइट, आई जस्ट डिडंट नो वेयर टू स्टार्ट फ्रॉम. वो एनालिसिस पैरालिसिस हो गया, ये पढ़ू कि वो पढ़ू, इधर से स्टार्ट करूं कि इधर से स्टार्ट करूं. तो फॉर अ बिगिनर स्टार्टिंग आउट, राइट, हाउ कैन द बिगिनर नॉट गेट इंटिमिडेटेड बाय द अबंडेंस ऑफ इंफॉर्मेशन दैट्स आउट देयर एंड स्टार्ट विद यू नो बेसिक्स दैट यू माइट रेकमेंड टू दैट बिगिनर. या हाय दीवा, एक्चुअली बेसिक्स पे हमें रहना है. बेसिक्स ये है कि आप बॉडी को दो भाग में डिवाइड कर लें, एक लोअर बॉडी हो गया, एक अपर बॉडी हो गया, ठीक है. आप लोअर बॉडी में घर पे आप फ्री स्क्वाट्स कर सकते हैं. स्क्वाट्स में तीन चार वेरिएशन है, हमने पिछले एपिसोड में मैंने वो एक्सप्लेन किया था, आप देखिएगा उसे. तो आप यकीन मानिए 2 to 3 minutes में आप लोअर बॉडी कंप्लीट कर सकते हैं और 2 to 3 minutes में आप अपर बॉडी फुल वर्कआउट कर सकते हैं. वो वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है. अगर आप उससे स्टार्ट करते हैं और सिर्फ उसी में ही कंसिस्टेंट रहते हैं, ऑफ कोर्स आपकी डाइट इन प्लेस होना इम्पोर्टेंट है, लेकिन अगर वो 7-8 minutes के रूटीन में ही आप कंसिस्टेंट रहते हैं तो फिटनेस आपके घर चल के आएगा, यानी आपके पास रहेगा. और उसमें बहुत सारी चीजें देखते हैं तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर हम कुछ नहीं कर पाते. तो मैंने पिछले 30 साल के एक्सपीरियंस से यही निकाला है जो मैंने लास्ट एपिसोड में एक्सप्लेन किया है कि आप 7-8 minutes रोज सुबह फ्रेश होने के बाद 2 glasses गर्म पानी पियो, फ्रेश हो और वो वर्कआउट करो. ट्रस्ट मी, आपको और कुछ करने की जरूरत ही नहीं. हम लोग कहाँ गलत जाते हैं पता है, हम लोग 1-2 महीने कोई जिम लगा लेते हैं और फिर हम 1-2 घंटे एक्सरसाइज करते हैं, फिर हमको 1-2 महीने बाद हम बोर हो जाते हैं. हम सोचते हैं यार आज वापस जाके 1 घंटा मैं कैसे करूंगा, नहीं आज मेरा मूड नहीं है, एक्सक्यूजेस हम ढूंढते रहते हैं. फिर तो 1-2 महीना पास हो जाता है, फिर हम लोग 1 साल हम फिर जिम नहीं जाते और वेट बढ़ जाता है. तो फिटनेस इज हैज टू बी कंसिस्टेंट, योर लाइफस्टाइल हैज टू बी, थोड़ा सा चलता है पार्टी कभी जभी, लेकिन जो हिंदी में हम कहते हैं रोज का हिसाब रफा दफा करना जरूरी है. आपने जो खाया है वो आपको बर्नआउट करना जरूरी है. अगर आप सुबह
वो फर्ज करिए वर्कआउट करते हैं वो है सिर्फ 10 मिनट का, 7-8 मिनट का ही वर्कआउट है, लेकिन उसका फायदा ये कि आप पूरे दिन आपका मेटाबॉलिज्म बहुत अच्छा बूस्टअप रहता है, यानी आपने जो भी खाया आप वो बर्नआउट कर देंगे, आपने जो भी आप काम कर रहे हैं बहुत एक्टिव रहेंगे। तो फॉर्मूला ये कि घंटों एक्सरसाइज करने से फिटनेस नहीं आता है, आप 10 मिनट करिए लेकिन कंसिस्टेंट रहिए उसमें, उससे फिटनेस आता है। तो वो आप प्लीज फॉलो करके देखिए, आपको फिर नेक्स्ट लेवल अगर बताना है तो हम 1 महीने बाद नेक्स्ट लेवल मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन आप कंफ्यूज मत होइए क्योंकि इंटरनेट पे इतनी ज्यादा इन्फॉर्मेशन है, मैं भी देखता हूँ तो मेरा दिमाग भी घूम जाता है कि ये लोग क्या कर रहे हैं, और सब अच्छी है यू नो, बट यू हैव टू अंडरस्टैंड। मैं थोड़ा अलग तरह से देखता हूँ वो चीजों को, आप उतना वैसा नहीं देख पाएंगे क्योंकि ये मेरा फील्ड है। तो आप 10 मिनट को फॉलो करें और ट्रस्ट मी 10 मिनट से आप काफी फिट हो जाएंगे। आप 30 डेज का प्लान करके चलिए और वो ट्राई करिए। या Absolutely, sir. In fact, agar aap confused as to which video Satya sir is referring to, we've posted that video on our OnePlay Sports page. It's a 5-minute home workout that you can do every single morning or, you know, anytime during the day. Koi equipment ki zarurat nahi hai. And as sir said, and I can attest to this as well because I have been doing it religiously every single day and I'm very proud of myself for doing that. I have been trying that 5-minute workout every day. And sir, you're right. Matlab, jo mujhe wo subah boost milta hai, it sets me up for the rest of the day beautifully. Not just feeling physically better, but mentally jo endorphins flow hota hai body mein, gives me such a high throughout the day, sir. Seriously, और आप एक बार वो अच्छे से करेंगे ना, आप उसके आपका एडिक्शन हो जाएगा उसका, क्योंकि अच्छी चीज आपने 10 मिनट में खत्म कर दी, फिर आप कल सोचेंगे यार ये 10 मिनट मेरे दूसरे दिन कब आएंगे, तो वो एक्साइटमेंट ही इंपॉर्टेंट है। आपको लोड नहीं आना चाहिए, आपको एक्साइटेड फील करना चाहिए। तो अनुभव, आप भी यू नो लास्ट 1 महीने में काफी चेंज लग रहे हैं, ट्रस्ट मी, सीरियसली चेंज, काफी चेंज लग रहे हैं। तो वो बहुत अच्छा शॉर्टकट है, मैंने आप लोग बाल मेरे उड़ गए नहीं नहीं बाल की ठीक है। तो वो 10 मिनट का सीक्रेट है, आप सब लोग फॉलो करें, जितना ज्यादा हम लोग उसको लोगों तक पहुंचा पाएंगे उतना अच्छा, ये काम हम लोग करते हैं और करते ही रहेंगे। तो या फॉलो करें उसे, मजेदार है वो एकदम। Absolutely, sir. आपने जो बोला ना लोड नहीं रहता, आई थिंक यू हिट द नेल ऑन द हेड, बिकॉज काफी बार क्या होता है जब आप जिम जाते हैं और आपको लगता है यार 1.5 घंटे का वर्कआउट करना है, 2 घंटे का वर्कआउट करना है, राइट? साइकोलॉजिकली आप अपने आपको इतना स्ट्रेस कर लेते हैं कि यू नो हाफ एन आवर इंटू योर वर्कआउट घड़ी चेक कर यार कितना टाइम बाकी है, कितना टाइम बाकी है। बट जब 10 मिनट का वर्कआउट है, यू नो कि देखो ग्रूलिंग तो होने ही वाला है बट 10 मिनट्स में खत्म होगा, राइट? तो दिस टू शैल पास, plus it's a very pleasurable kind of pain, it's a very pleasurable kind of pain, main वैसे describe कर रहा हूं। सही है, yes sir। एक और question आया है from Neha on our Hello platform, and Neha is asking a question that I wanted to ask also, ki how do you remove stubborn belly fat? तो ये काफी प्रॉब्लम होती है, स्पेशली व्हेन पीपल आर पास्ट यू नो दैट 20s, पीपल इन द 30s, मे बी उनका मेटाबॉलिज्म इतना हाई नहीं रहता है। सो हाउ डू दे, व्हाट कैन दे डू टू एक्चुअली रिमूव स्टबर्न बेली फैट एज क्विकली एज पॉसिबल? हाय नेहा, अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने, काफी लोगों का यही प्रॉब्लम रहता है। देखिए आपको दो चीज समझना इम्पोर्टेंट है, इंडियन फीमेल बॉडीज थोड़ी सी अलग होती हैं, जिसमें बचपने से ही एक फैट एक्युमुलेशन काफी हो जाता है और मसल काउंट हमारा किसी का ठीक रहता है, किसी का गुड रहता है, किसी का बहुत ही पुअर रहता है, यानी ओके रहता है। तो आप मसल मास अगर इंक्रीज कर पाएंगे तो आप वो लेवल का फैट बर्नआउट कर पाएंगे, नहीं तो वो कभी नहीं हो पाएगा। ओके, तो जो बेली फैट की आप बात कर रहे हैं, स्टमक पे मसल एक एज के बाद ओवरऑल बॉडी में मसल गेन करना काफी डिफिकल्ट रहता है। यू नो, आप अच्छे से अगर एक्सरसाइज करेंगे, अच्छे से खाएंगे तो हर दिन कुछ ग्राम मसल ही बन पाता है। तो कंसिस्टेंट हो के आपको 3-4 महीना स्टमक का कोर एरिया को काफी डेवलप करना पड़ेगा, यानी थोड़ा मसल गेन करना पड़ेगा। और अच्छे से आप एग्स खाएंगे या आप प्रोटीन इंटेक अच्छा रखेंगे तो वहां का मसल डेवलप होगा, और वहां जब आप एक्सरसाइज करेंगे तो वो फ्रिक्शन बनेगा, वो फ्रिक्शन बनेगा तब जाके वो बेली फैट निकल पाएगा, क्योंकि काफी डिफिकल्ट होता है बेली फैट निकालना और उसको थोड़ा टाइम जरूर जाता है। तो इसमें एक अच्छा आपको वहां पे बहुत पेन, यानी प्लेजरेबल पेन होता है, और
आपको वो हफ्ते में 5 दिन लेना पड़ेगा, उसके ज्यादा नहीं, 5-6 मिनट में, 10 मिनट में मैक्सिमम आप ओवरऑल एप्स की एक्सरसाइज कंप्लीट कर सकते हैं, अगर आप पूरा एप्स एप्स पे फोकस कर रहे हैं तो। लेकिन मैंने जो प्लैंक लास्ट एपिसोड में सबके साथ शेयर किया है, अगर आप प्लैंक से स्टार्ट करेंगे और आप थोड़ा सा हाई प्रोटीन डाइट रखेंगे, ऑफ कोर्स बैलेंस डाइट होना चाहिए हर वक्त, तो आपका फैट परसेंटेज कम होगा, उधर आप ज्यादा मसल आइसोलेट कर पाएंगे, तब जाके वो बेली फैट निकलेगा। एक प्रोसेस होता है, इसको 4 से 5 महीने लगते हैं, तो आप ट्राई करिए वो, और कुछ भी क्वेश्चन रहेगा तो हम लोग बात कर सकते हैं नेक्स्ट टाइम। फैंटास्टिक सर। फिर हेलो पे एक और क्वेश्चन आ रहा है, एंड गाइज प्लीज कीप द क्वेश्चंस कमिंग, वी आर रिसीविंग लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस ऑन अ हेलो प्लेटफॉर्म एंड क्वाइट अ फ्यू ऑन अ फेसबुक पेज एज वेल। यू सिंपली हैव टू टाइप आउट योर क्वेश्चन इन द कमेंट सेक्शन एंड आई विल मेक श्योर टू पिक द बेस्ट अमंगस्ट द लॉट। हेलो पर सर एक क्वेश्चन आ रहा है फ्रॉम अमित कुमार ओझा, एंड ही इज आस्किंग अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। ही इज सेइंग कि आमिर खान जब वेट गेन एंड लूज करते हैं, राइट, डिपेंडिंग अपॉन वो क्या किरदार निभा रहे हैं, तो हेल्थ पे कुछ भी असर पड़ता है ड्रास्टिक वेट लॉस एंड ड्रास्टिक वेट गेन? हाँ पड़ता तो है, इट्स नॉट वेरी हेल्दी ऑल्सो, यू नो, तो इन लोगों का काम है वो शोबिस का काम है, इसलिए ये लोग वो अफोर्ड कर पाते हैं, लेकिन नॉर्मल लोगों के लिए ये बहुत हेल्दी नहीं है, ठीक है। और अगर आप करना भी चाहते हैं तो एक सुपरविजन में करें, अच्छा आपको एक गाइडेंस रहे तभी करें, और हर एक की बॉडी अलग अलग होती है, यू नो, और आप उसको कितने अच्छे से दिमाग से यूज कर सकते हैं वो आपका आपका मेरिट है वो। तो बहुत हेल्दी तो नहीं होता है, देखिए बहुत जल्दी कोई भी चीज करेंगे तो वो अनहेल्दी है, लेकिन आमिर के केस में देखिए हमने 14 महीने लिया था, क्योंकि स्क्रैच से स्टार्ट किया था, तो एक 6 से 8 महीने का अगर टाइम आप देते हैं तो दैट इज हेल्दी। आप 1-2 महीने में कुछ नहीं होता है, कोई शॉर्टकट नहीं होता है, और आप वो करने का सोचिए भी मत, क्योंकि वो चीज चली भी जाती है, जो जल्दी आती है वो जल्दी चली जाती है, सस्टेनेबल नहीं होता, राइट, हाई फाल्गुन सस्टेनेबल नहीं होता है ना, एग्जैक्टली, तो उतना ख्याल रखें आप लोग, क्योंकि फास्ट ट्रैक कुछ नहीं है लाइफ का, और अगर आप एक्सरसाइज अच्छे से कर रहे हैं तो एक ना एक दिन बॉडी बहुत अच्छी जरूर बनेगी, उसमें कोई दो राय वाली बात ही नहीं है। Lovely. Sir, next question coming from Krishna Pal. And Krishna Pal is asking us, should I follow Hi, the Krishna. Keto diet? And if so, can I follow it if I am a vegetarian? Yeah. See, keto is very good. But keto ka ye scene hai ki jab aap chhodte hain, to sab kuch wapas aa jata hai. Isliye, main ye sabko recommend karta hoon ki agar aapne time rehte huye एक मसल मास अच्छा बॉडी में पैदा कर लिया है, हाँ, तो आप जिंदगी भर फिट रह सकते हैं, ठीक है, आप इंटरमिटेंट करें, आप कीटो करें, आप वीगन करें, आपको जो करना करिए, लेकिन टाइम रहते हुए प्रॉपर तरीके से एक मसल काउंट अगर बॉडी में आप गेन कर सकते हैं तो वो सबसे बड़ा अचीवमेंट होता है। हम हमारा बैंक बैलेंस देखते हैं कि कितना पैसा है। मैं तो लोगों को बोलता हूँ कि मसल एक्चुअली आपकी बॉडी का बैंक बैलेंस है, अगर मसल रहेगा तो यकीन मानिए आप कुछ भी खा सकते हैं, आप फिट रह सकते हैं, आप लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं, क्योंकि कुदरत ने, नेचर ने इतना हमें अच्छा एक प्लेटफॉर्म दिया है बॉडी का कि आप उसको फिट रखिए और सब कुछ खा सकते हैं। अनुभव, आप यकीन मानिए मैं सब कुछ खाता हूँ, मैं ऐसा नहीं कि शक्कर खाऊंगा या गुलाब जामुन खाऊंगा, जो मेरा मन करता है मैं खाता हूँ। जो बोलते हैं ना आपके पाम का जो साइज है वो आप क्वांटिटी कुछ भी खा सकते हैं लाइफ में, अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो खाने में जो सुख है वो उससे बड़ा कोई सुख नहीं है, ठीक है। तो अगर आप थोड़ी एक्सरसाइज करते हैं और जिंदगी भर खा सकते हैं, उससे बड़ा बेस्ट डील कुछ नहीं हो सकता मेरे हिसाब से, यू नो, क्योंकि आपको दो चीजें बहुत सुख देती हैं, एक जब आप मन लाइक खाना खाते हैं और आप जब मन लाइक कपड़े पहन के बाहर निकलते हैं, तो आपका हाई कुछ अलग ही रहता है। तो ओवरऑल फिटनेस अच्छे फास्ट वे में आप वो 10 मिनट से हासिल कर सकते हैं। डाइट के बारे में आपको कुछ पूछना है तो मैंने वो भी एक्सप्लेन किया था और भी कर दूंगा, बैलेंस डाइट होनी चाहिए,
और कीटो आप करें, ऑफ कोर्स करें, उससे फैट परसेंटेज काफी उतर जाता है। लेकिन मैंने अभी 100 लोगों से पिछले 2-3 साल में उन्होंने वो लोग मेरे पास आए थे, मैंने पूछा क्या पास में आपने किया है, काफी लोगों ने कीटो किया है लेकिन सबका वजन फिर बढ़ जाता है, तो वो एक प्रॉब्लम है कि वो जल्दी से बढ़ भी जाता है। कुछ भी आप चीज ज्यादा वो करेंगे डिफिकल्ट, तो वो ज्यादा लास्ट नहीं कर पाती है। डिफिकल्ट इन द सेंस आप काफी क्रैश डाइट आपको करनी पड़ती है कीटो में, तो वो मेरे हिसाब से बहुत एडवाइजेबल नहीं है। समझ गया, समझ गया सर। फॉलो अप क्वेश्चन कमिंग फ्रॉम मी, आपने कहा कि यू नो मसल इन योर बॉडी इज लाइक मनी इन योर बैंक अकाउंट, है ना? तो इन मेनी वेज योर मसल इज योर बॉडीज करेंसी। सर अब सपोज मुझे मसल गेन करना है या किसी को भी मसल गेन करना है, हाउ लॉन्ग शुड दे गो ऑन अ बल्क फॉर? बिकॉज काफी जन को क्वेश्चन होते हैं कि देखो मैं मसल तो गेन कर लूंगा बट उसके साथ साथ मेरा फैट भी गेन हो जाएगा, राइट? देन सपोज वो फैट हटाना है, लोग बोलते हैं अच्छा फैट तो हट गया लेकिन उसके साथ साथ मेरा मसल भी कम हो गया, राइट? बिकॉज आई एम गेसिंग इट्स वेरी हार्ड और परहैप्स इम्पॉसिबल टू गेन मसल एंड लूज फैट एट द सेम टाइम, राइट? तो सपोज आप बल्किंग एंड कटिंग साइकिल्स कर रहे हैं, मे बी ऑल्टरनेट बल्किंग एंड कटिंग साइकिल्स, तो वो साइकिल्स को कैसे स्ट्रक्चर करना चाहिए सच दैट यू नो आई कैन प्रिजर्व एज मच मसल मास और गेन मसल मास एंड मिनिमाइज द अमाउंट ऑफ फैट दैट आई एम पुटिंग ऑन, एंड हाउ लॉन्ग शुड द ड्यूरेशन ऑफ ईच बल्किंग एंड ईच कटिंग साइकिल बी? देखिए ये कटिंग साइकिल बल्किंग साइकिल दोनों साथ में ही होती है, अनुभव है ना। हम लोग अच्छे डाइट से, अच्छे वर्कआउट से बॉडी फैट परसेंटेज कम कर रहे हैं और हम अच्छा वेट मार रहे हैं, हम अच्छा प्रोटीन खा रहे हैं, तो साइमल्टेनियसली हम लोग मसल गेन भी कर रहे हैं, यू नो। और वो जो टर्म आप यूज कर रहे हैं वो एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर्स के लिए रहता है। अच्छा, कि मैंने अभी बल्किंग की है सॉलिड वाली, अब मेरी कटिंग साइकिल आ रही है क्योंकि मेरे सर पे कंपटीशन है 2 महीने बाद, राइट? है ना, ये नॉर्मल लोगों पे ये टर्म लागू नहीं होता है, यू नो। आप दोनों चीज ही साथ में करते हैं क्योंकि ना ही आपको ना ही मेरे को 20 इंच के आर्म्स करने हैं और 50 इंच की चेस्ट करनी है, राइट? सबको फिटनेस चाहिए, सबको एक सेक्सी फिटनेस चाहिए, सबको एक लीन बॉडी चाहिए, सबको लीन का ही जमाना है, बड़ा बड़ा पहलवान किसी को नहीं बनना है आज, राइट? यू नो, और प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर्स बहुत ही कम बनते हैं, वो एक अलग ही गेम हो जाता है, ठीक है? तो दोनों चीज साइमल्टेनियसली होती है। आप अच्छे से अगर कार्डियो कर रहे हैं, आप अच्छे से अपनी एक्सरसाइज कर रहे हैं जिसमें आप काफी कम रेस्ट दे रहे हैं, 1 मिनट का रेस्ट दे रहे हैं, तो आपका बॉडी फैट परसेंटेज भी कम हो रहा है और आप लीन मसल गेन भी कर रहे हैं, यू नो। और अगर आप गलत खा रहे हैं तो फिर आप बल्क अप होते हो, लेकिन आप गलत नहीं खाओगे क्योंकि आप एक रेजिम में हो कि मैंने 3 मंथ्स दिए हैं, 6 मंथ्स दिए हैं, मेरे को एक अच्छा फिजिक चाहिए जिसमें मेरा बॉडी फैट परसेंटेज 15 के अंदर हो, 15% के अंदर हो और मेरा मसल मास ये 5-6 महीने में 2-3 किलो मसल में गेन कर लूं। तो वो आइडियल फिटनेस होता है जो हर वक्त आपके आपको छोड़ के नहीं जाएगा। आप थोड़ा सा भी 10 मिनट भी अगर रोज एक्सरसाइज करते हैं, मैं तो बोलता हूँ आप 4 दिन भी एक्सरसाइज करेंगे तो आपका ग्राफ प्लस पे ही जाएगा, आप कभी पीछे नहीं आएंगे, यू नो। तो ये लोगों को समझना इम्पोर्टेंट है कि दोनों चीज साथ में ही होती है और बॉडी फैट परसेंटेज उतरना चाहिए और लीन मसल गेन होना चाहिए जो हाई प्रोटीन से होता है। तो मैं रिकमेंड करूंगा आप अंडे खाइए, आप फिश खाइए जो खा सकते हैं, और आप प्रोटीन शेक जरूर लीजिए क्योंकि इट्स अ सुपर फूड। अगर आप प्रोटीन शेक लेते हैं तो इट्स अ कंप्लीट मील, आपको पूरे अमीनो एसिड्स विटामिन मिनरल्स सब उसको एक स्कूप में उन्हें डिजाइन किया है, क्योंकि टेक्नोलॉजी का फायदा हम कैसे लेंगे, या इक्विपमेंट में लेंगे या कोई ऐसा प्रोडक्ट हो जो हमारे बॉडी को हेल्प करे ग्रो करने में, एट द सेम टाइम फैट परसेंटेज उतारने में, यू नो, राइट? तो अगर आप डाइट अच्छी रखते हैं, जैसे कि अपन ने बात किया, आप ग्लूटेन अवॉइड कर दीजिए, आप डेयरी अवॉइड कर दीजिए और आप अच्छे से बैलेंस डाइट लीजिए और 6-7 मील लीजिए, हर 3-4 घंटे में कुछ खाइए, ठीक है ना, तो आप मसल गेन अच्छा कर पाएंगे 2-3 महीने में। ट्रस्ट मी, 1 साल का मसल गेन हम कर सकते हैं अगर ऑफकोर्स आपकी टेक्निक्स राइट है, आपका ट्रेनर पार्टनर अच्छा है या जिसके साथ आप ट्रेन कर रहे हैं ही इज एक्सीलेंट, तो ये 3 महीने में यानी 90 डेज में हम काफी मिरेकुलस चेंजेस ला सकते हैं बॉडी में। डिपेंड्स ऑन योर कितना एक्सपोजर है, आप कितना अच्छे से समझ के अपनी बॉडी को एक्सरसाइज कर सकते हैं।
Absolutely, absolutely. And sir, lots of questions coming in. Another question from Akanksha Joshi. Akanksha, based on the little thumbnail that I can see, your profile picture, I can tell that you're as fit as a fiddle. But the fact that you're asking us more questions definitely goes to show that, you know what, you want to take your fitness to the next level. Another one from Akanksha Joshi. She says, when doing intermittent fasting, can you eat anything during non-fasting hours? I think what she means is, can you eat anything during your fasting hours? Yes, you can eat anything. Obviously, you have kubras malai ek saath khub sari 10-20 nahi khayenge. You have tel ka cheese deep fry nahi khayenge. Baki aapko sab allowed hai. Aap cheese kha sakte hain. Aap ek chamach ghee kha sakte hain. Aap 5-6 rotiyan kha sakte hain. Yes, sir. I think what he means is, jab fasting hours hote hain, can you eat anything then? Jab matlab jab restricted hai eating during the fasting hours. I think that's what she means. Nahi, tab kaise khayenge aap? Nahi, tab kaise khayenge? Kuch bhi consume kar sakte hain, sir. Black coffee, amino acids. Yeah, black coffee. Of course. See, aap black coffee le sakte hain. Aap ek haath fruit bhi kha sakte hain. Koi problem nahi hai. Aap 5-6 badam bhi kha sakte hain. Green tea le lijiye. Aap ek soup bhi le sakte hain. Humko full carbs wala meal, जो हमारा पेट भरे, वो हमको 15 से 16 घंटे बाद लेना चाहिए। बाकी बीच में आप ये मैं बंचिंग कर सकते हैं, मंचिंग थोड़ी बहुत कर सकते हैं। ऑफ कोर्स हेल्दी चीज ही खाएंगे, जैसे आपने फ्लेक्स सीड खा लिया, आपने 5-6 बादाम खा लिया, आपने एक ऑरेंज खा लिया, आपने ग्रीन टी पी लिया, आपने टोमेटो सूप पी लिया, इट्स फाइन, नो प्रॉब्लम। एग्जैक्टली। एंड सर, मैं शुरू में बोल रहा था कि डीवा गनेरीवाल इज वन ऑफ आवर मोस्ट आर्डेंट फॉलोअर्स एंड द फैक्ट दैट शी इज आस्क्ड अ सेकंड क्वेश्चन इज प्रूफ ऑफ दैट। तो आपने प्रोटीन शेक की बात की, आपने कहा कि प्रोटीन शेक डेफिनेटली पीना चाहिए एंड शी इज सेइंग कि इजंट प्रोटीन शेक आर्टिफिशियल। काफी जन कहते हैं कि मतलब उसमें आर्टिफिशियल स्वीटनेस भी होता है, स्पेशली इफ यू आर ड्रिंकिंग अ फ्लेवर्ड प्रोटीन शेक। तो व्हाट डू यू थिंक, मतलब शुड यू लिमिट योर कंजम्पशन, मे बी 1 or 2 स्कूप्स? जो अच्छे से वर्कआउट कर रही है, दो में कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी चीज ये है कि आप जेन्युइन शॉप से खरीदे, आप जेन्युइन ब्रांड पे ट्रस्ट करें। आइसो प्योर इज गुड, GNC के सब प्रोडक्ट अच्छे हैं, ठीक है। वो अगर जेन्युइन रहेगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इट्स अ साइंस, इट्स अ कंप्लीट फूड, क्योंकि आपको मसल ग्रो करने के लिए प्रोटीन चाहिए, ठीक है। एक स्कूप में 24 ग्राम प्रोटीन हमें कोई खाने में नहीं मिलेगा, आपको इतना खाना पड़ेगा। फर्ज करिए इतना स्प्राउट्स खाओगे तब आपको 24 ग्राम प्रोटीन मिलेगा, वो आप रोज नहीं खा सकते। आप खाओगे आपका पेट खराब हो जाएगा। आप जिंदगी भर थोड़ी स्प्राउट्स खाओगे, आप कितना दूध पियोगे, आप कितने अंडे खाओगे, आप कितनी फिश खाओगे, आपका वजन ही कम नहीं होगा, आपका पेट ही खुला रहेगा। तो ये इट्स अ मील रिप्लेसमेंट एंड इट्स अ कंप्लीट फूड, और इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बिल्कुल ले सकते हैं। इट्स ऑल नेचुरल, आप सही ब्रांड लीजिए, आप जेन्युइन प्रोडक्ट लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Understood. Sir, actually, I'll go back to Akanksha. Akanksha, apologies for having misconstrued your question. She actually did mean non-fasting hours. So I think you were saying, haap kuch bhi kha sakti, you can have cheese. So if you could just complete that answer of yours. Okay. Haan, aap more or less 90% sab cheeze kha sakte ho. Aap of course, kya nahi khana hai, main wo bata deta ho. Baaki aap sab kha sakte ho. Aap tel ka deep fried nahi kha sakte ho. Aap मेन तो तेल ही होता है और शक्कर होता है और बहुत सारा मसाला, ठीक है। ये तीन चीजें आप अवॉइड करोगे, अगर आप मसाले ज्यादा मीन्स अवॉइड करते हो तो आपको वाटर रिटेंशन नहीं होगा, आप ब्लोटेड फील नहीं करोगे, ठीक है। आप अगर तेल का नहीं खाते हो, तेल तो जहर है हमारे लिए, तेल खाना ही नहीं चाहिए। आप वेस्ट है, बाहर के लोगों से हम ये सीखे हैं कि वो तेल गर्म नहीं करते हैं, जहां तेल गर्म हुआ वो बहुत प्रॉब्लमेटिक हो गया। आप सैलेड में ऊपर से ऑलिव ऑयल डालिए, आप कच्चा तेल डालिए, इट्स हेल्दी। जहां तेल गर्म हो गया वो प्रॉब्लम है, ठीक है। तो आप तेल यूज कर सकते हैं, कोल्ड प्रेस ऑयल कोई भी, लेकिन उसको आप गर्म मत करिए। आप ऐसा ट्राई करिए कि मैं उसको सैलेड के ऊपर डाल दूं, या मैं फिर ब्रेड के ऊपर थोड़ा सा उसको जैसा लगाना है लगा सकते हैं। तो एक ऑयल हो गया, एक शक्कर हो गया, एक मसाले हो गए, ये तीन चीज आप अवॉइड करके आप कुछ भी खा सकते हो।
और भरपेट खा सकते हो, लेकिन उसके बाद आप 15-20 मिनट बाद एक दो कप गर्म पानी जरूर पी लीजिए। अगर आपको लगा यार मैंने थोड़ा कुछ अपने मन वाला खाया लेकिन मैंने ज्यादा खा लिया और गलत खा लिया, तो आप गर्म पानी पीजिए, वो उस सेटल कर देता है गर्म पानी। समझ गया समझ गया गाइस, आई विल बी टेकिंग अबाउट टू और थ्री मोर क्वेश्चंस, सो इफ यू आर स्टिल वॉचिंग दिस डेफिनेटली पोज एनी क्वेश्चंस दैट यू मे हैव। सो बिफोर मूविंग ऑन टू माय नेक्स्ट क्वेश्चन, जस्ट अ कपल ऑफ वोट्स ऑफ थैंक्स दैट that are coming your way. Firstly, Venkat, you had answered his question. I think Venkat's question was the first one who's saying thank you so much for answering my last question. Thank you, Venkat. Akanksha, thank you so much. Akanksha saying thank you so much, sir. Achha, thank you. Now let's move on to Vipul's question. It's a very specific question, but a thought-provoking one. So Vipul's asking us, Vipul Sachdeva, thank you so much for your question. What are your tips for someone who wants to lose weight but has a bad knee due to previous ACL reconstruction surgery? हाय विपुल, विपुल ऐसा है कि देखो आपको कोई कार्डियो फॉर्म की एक्सरसाइज जो आपके नी को सूट करे वो आपको करनी ही पड़ेगी, क्योंकि आपका हार्ट रेट 140-150 के ऊपर जाएगा तभी आप फैट बर्निंग जोन में आते हो, उसके पहले आप सिर्फ कैलोरीज ही बर्न करते हो, यू नो। तो आपका हार्ट बीट इंक्रीज भी होना चाहिए एंड कम भी होना चाहिए, फिर इंक्रीज होना चाहिए, दो तीन मिनट में फ्लक्चुएशन होना चाहिए तभी आप फैट बर्निंग जोन में पहुंच पाओगे, ठीक है। और अनुभव क्या था, फिर से पूछो क्वेश्चन। हाउ कैन, व्हाट आर सम टिप्स फॉर समवन टू लूज वेट बट दैट समवन हैज अ बैड नी ड्यू टू बैड नी, हाँ, रिकंस्ट्रक्शन सर्जरी। विपुल आप ना बिल्कुल साइकिलिंग ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि साइकिलिंग में मेरे हिसाब से ट्रेडमिल के कंपैरिजन में थोड़ा इंपैक्ट कम आता है नी पे। दो तरह की साइकिल होती है, एक बैक रेस्टेड होती है, बैक रेस्टेड में बहुत कम आता है नी पे, ठीक है। लेकिन आप जब भी साइकिल करें और अगर आपका वेट ज्यादा है, मुझे अभी पता नहीं कितना है, जितना भी है, लेकिन आप वो हार्ट बीट अगर 140-150 के ऊपर रख पाए तो आप फैट काफी जल्दी लूज कर पाएंगे, और फैट जल्दी लूज होगा, वजन जल्दी उतरेगा, तो नी पे इम्पैक्ट कम पड़ेगा। और थोड़ी बहुत एक्सरसाइज आप अपने लेग्स की करें, जो क्वाड्राइसेप मसल होती है अगर वो आप डेवलप कर सकें नॉर्मल एक्सरसाइज करके, जो आपको नी को बॉदर ना करें, अगर मसल बनेगी तो नी पे शॉक कम आएगा चलने में या डेली एक्टिविटी में। तो एक तो ये मसल डेवलप हो जाए इजी वे में जिससे आपको कोई इंजरी आगे ना हो, और आप कार्डियो कौन सा फॉर्म कर सकते हैं, इजीएस्ट मेरे हिसाब से साइकिलिंग है, आप साइकिल ट्राई करो। मेरे हिसाब से थोड़ा 5-7% का पेन आप होता होगा तो उतना बैर कर सकते हो, ठीक है। उससे ज्यादा अगर होगा तो हम 10-10 मिनट से बढ़ा के देखेंगे साइकिलिंग। सोचो एक 15-20 दिन में बॉडी अडेप्ट कर लेती है और रिपेयर भी हो जाता है जहाँ भी रुकता है। आप अगर अच्छे से अंडे या प्रोटीन्स ले रहे हैं तो वो इंजरीज जहाँ लोड आया एक्सरसाइज करते वक्त वो रिपेयर होती है, स्ट्रॉन्ग हो जाती है और मसल फॉर्म हो जाता है। तो आप ये ट्राई कर सकते हैं, मेरे हिसाब से डेफिनेटली आपको इससे फायदा होगा बिल्कुल। Lovely, sir. And unless I see any more compelling questions, I'll end with this one. So this is coming from Neha Singh Warrior. I think this might be the same Neha who asked a question on Hello as well early on in the stream. If it is the same Neha, then I think it's going to be a toss-up between Diva and Neha on who's the most loyal OnePlay Sports follower. And Neha is asking a question that I am very curious to know, sir. How can I get a more chiseled jawline, sir? मैं अपनी प्रॉब्लम आपको बोलता हूँ, ठीक है। आप मुझे आई थिंक नेहा थैंक यू सो मच फॉर यू नो आंसरिंग दिस क्वेश्चन ऑन माय बिहाफ। सर मेरे साथ क्या होता है, मैं वर्कआउट करूंगा, अच्छी डाइट रख रहा हूँ, राइट, एंड मेरी जॉ लाइन मतलब ये फैट कम होते रहेगा, एंड ऑल ऑफ अ सडन यू नो मैं सुबह उठता हूँ, मुझे लगता है वाओ यार अच्छी लग रही है, देन एक मैं चीट मील कर लेता हूँ, नेक्स्ट मॉर्निंग उठता हूँ लगता है यार जॉ लाइन ही गायब हो गई, मतलब मिलती नहीं है मुझे ऐसा लगता है सोने में कहीं उड़ गई। तो व्हाट कैन आई डू टू हैव अ मोर चिजल्ड जॉ लाइन ऑन अ मोर कंसिस्टेंट बेसिस? ठीक है अनुभव, आप थोड़े से अनलक्की हो गए या लक्की हो गए इसमें मुझे नहीं मालूम, लेकिन देखिए आप जब एक्सरसाइज कर रहे हैं आप एसी में एक्सरसाइज ना करिए, ठीक है। आप क्रॉस वेंटिलेशन हो, ठीक है, और आप अगर ट्राई कर सकते हैं तो सुबह जो 7-8 का जो सूरज होता है, ठीक है, उसमें अगर आप एक्सरसाइज करते हैं और फुल स्वेट
आपका टपकता है ना, पसीना टपकना चाहिए, गिरना चाहिए, यू नो, तो आपकी जॉ लाइन तक के बाद पहुंच पाएगी। और वो जब तक पसीना पूरा निकलता नहीं है बॉडी से, यानी वो वाटर ही होता है, वाटर रिटेंशन होता है, लड़कियों में ज्यादा होता है, ठीक है। तो आप एक तो घर पे कर सकते हैं, लेकिन एसी नहीं चाहिए। दूसरा, आप ऊपर अगर टेरेस पे कर सकते हैं तो बहुत अच्छा है। तीसरा, आपके टॉक्सिन निकलेंगे पसीने के साथ, तो आप धीरे धीरे 2-3 महीने में आपको बहुत लाइट फील होगा अंदर से, और वो ही साइन होता है, क्योंकि ये जॉ लाइन के ऊपर जो फैट है, कोई पत्थर का नहीं बना है, कोई लोहे का नहीं है, वो फैटी है ना। वो बेल्ट भी होगा और प्रॉपर एक्सरसाइज से ही होगा, आप प्रॉपर स्वेट अच्छे से भाएंगे तभी होगा। तो काफी लोग मुझसे ये पूछते हैं, मैं यही बोलता हूँ कि आप जितना अच्छा पसीना भा पाएंगे उतना आपका फेस लीन दिखेगा। तो Understood. आप ज्यादा अगर एसी में सोते हैं अनुभव, तो आपको दूसरे दिन अगर लगता होगा तो वो एसी का कारण होगा कि ज्यादा सो गया मैं। लेकिन अगर आप पसीना निकालेंगे तो आपका वापस से फेस लाइन पे आ जाएगा 5-15-20 मिनट के वर्कआउट में 100%। सर आपने एसी की बात की, आपने जो कहा आई थिंक विल बी म्यूजिक टू माय मदर्स इयर्स, बिकॉज एवरी डे मेरी मम्मी बोलती है प्लीज एसी मत चला के सो, एसी मत चला के सो, एवरी सिंगल डे। सो आई होप शी इज नॉट वाचिंग दिस। और बहुत ना फोम वाले गद्दे पे भी नहीं सोना चाहिए अगर आप सो रहे होंगे तो। आप ट्राई करो कि थोड़ा सा टाइट हो, एसी आप बंद कर दो, अभी तो चलो गर्मी चालू है, लेकिन ज्यादा एसी में नहीं सोना चाहिए, ना ही बहुत ठंडा पानी पीना चाहिए, ना ही बहुत गर्म पानी पीना चाहिए, ठीक है। तो ये 2-3 चीजें हैं, हर वक्त मैं कुछ ना कुछ ऐसी ज्ञान की टिप्स देता रहूंगा आपको, तो जो दिमाग में आता है, जैसे आप पूछते हैं वो अंदर से चीजें आती है और वो मैं कह देता हूँ, और आप सीरियसली उसे फॉलो करिए। ट्रस्ट मी, आप 10 साल एक्स्ट्रा जिएंगे, आप हेल्दी जिएंगे, आप हर चीज खा के जिएंगे, और सब लोग आपको देख के जलेंगे कि यार ये बंदा फिट है मेरे से, है ना। तो आप इंस्पायर भी करेंगे लोगों को, ऑफ कोर्स। तो सर इंस्पायर करते करते होपफुली आई कैन अट्रैक्ट सम ऑफ द फीमेल्स एज वेल। Yeah, you deserve it and you look smart also. अगर बॉडी हो जाएगी तो lots of females will run after you. आपके मुंह में घी शक्कर सर या शुगर फ्री यू नो कोई भी ट्रीट आपके लिए। थैंक यू सो मच सर, दिस वाज लवली। To conclude, yeah. I'll just like to quickly broadcast this message from Vipul. He says, thanks a lot, sir. This was quite helpful. I'm pretty sure he's echoing the sentiments of everyone who joined us on this exclusive chat with Satyajit Chaurasia on our OnePlay Sports platforms on Facebook as well as on Hello. Sir, where can people find you on social media? And can you talk a bit about the gyms that you own, which locations they're present in? So I said, you know, if people want to join when the lockdown is over, they know where to go. Yeah. I have a personal studio in Lokhandwala in Bombay. I do just personal training only. I have few gyms in other cities in the country. And आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं फेसबुक पे, मैं हूँ, और आप क्वेश्चंस फेसबुक पे भी पूछ सकते हैं, और अपना ये प्लेटफॉर्म है अपना प्ले वन स्पोर्ट्स, इस पे भी पूछ सकते हैं, और स्पेशली आप अनुभव से पूछिए, और अभी हमारा एक अच्छा यू नो सिस्टम सेट हो गया है, तो वाया आप दिस वन प्ले स्पोर्ट्स के मीडियम से भी पूछ सकते हैं। तो गुड लक, एंड बहुत जल्दी मिलेंगे, और जहाँ चाहा वहाँ रहा, आपके मन में जो भी क्वेश्चंस हैं वो आप कहीं से भी मेरे तक तो ऑफकोर्स पहुँच सकते हैं ये मीडियम के थ्रू, लेकिन आप ट्रस्ट मी, बॉडी से बड़ा सुख कुछ नहीं है। बोलते हैं ना हमारे हिंदी में कि निरोगी काया निरोगी शरीर से बड़ा सुख कुछ नहीं होता है। तो अगर आप फिट रहेंगे, आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी, तो ये सब जो प्रॉब्लम चल रहा है वर्ल्ड में अभी, आप फिट रहेंगे, अपना लंबा जिएंगे, तो बहुत सारे फायदे हैं, आप सुपर सक्सेसफुल बनेंगे। तो कहीं मेरा नॉलेज आपके काम आए, हेल्प करे, वही मेरा मोटो रहता है हर वक्त अनुभव।
100%, sir. You've you know, already made such a big difference to the lives of so many, and I'm pretty sure there are lots of others who would gain a lot from seeking your counsel. Main aapka Instagram bhi check out kar raha tha, and recently aapne do teen post bhi kiya. I think you're providing virtual classes also. So in case any of our viewers might be interested in virtual classes through Mr. Chaurasia, then you should definitely sign up for those. Details are mentioned in Satya sir's Instagram account. Sir, thank you so much for this. I certainly gained a lot, and I have absolutely no doubt that all our viewers who tuned in have gained plenty from this. Hopefully this is the second one that we've done of many more to come in the future as well. So karte rahenge. Ek mahine baad main aapko promise karta hu ki aapko ek photo bhejunga with a much more chiseled jawline after implement all the strategies that you've shared with us today. तो बिफोर एंड आफ्टर की फोटो आपकी भी लगानी पड़ेगी, है ना? पक्का, जो ये पीछे लगी है मेरे, है ना? तो बिफोर एंड आफ्टर आप प्लान करिए, क्योंकि एक महीने में और अभी में काफी फर्क है अनुभव, है ना? तो आपसे काफी लोग इंस्पायर होंगे, आपको देख के अगर 10-20 लोग इंस्पायर होते हैं और चेंज होते हैं तो एक बहुत अच्छा कर्मा रहेगा. एंड लेट्स डू दिस 100%. Sir, 10-20 kya, even if one is inspired, I think, you know, that will be compensation enough for me. That will make all the hard work worth it. And I don't think there's a much bigger motivation than being on that wall, which I think features the likes of Aamir Khan and the who's who of Bollywood. So, you know, if I can be on that, I think... This is Seth when he came to me in 2001. I think if we featured some of these photos. I think the Seth one that you're showing right now. Ha, exactly. Yeh wali hai na, sir, jo aap screen pe dekh rahe. Yeah, yeah. He's Lakshmi Mittal. So after Gajini, he got inspired. I went to London. Fantastic. Kaafi photos hain yahan pe jinke sath kaam kiya hai. Sab mein ek hi cheez common hai. Sab fitness ko bahut seriously lete hain. Aap log bhi lijiye aur life ke maze lijiye fir. Full power ekdam. Absolutely. We'll end on that inspirational note. Satya sir, thank you so much again for joining us. I'll just give viewers a quick reminder of what we have lined up on tomorrow's show. So tomorrow, Tuesday at 8 p.m. Indian Standard Time, we have this prodigy. His name is Madad Abbas. He's only 6 years old, but he's being widely touted as the next Shane Warne. We have him and his father on the show tomorrow. Just look at this delivery. Look at the amount of spin that he generated. My God, that can bamboozle even the best of cricketers in the world. And we have Madad along with his father on the show tomorrow. As you can see, this is the testimonial from Shane Warne, who came across the same video that we just played. And Shane Warne saying, love this, keep up the great work and keep trying your hand at spin bowling. So people are calling him the next Rashid Khan, the next Shane Warne, but who knows, he might just be the first Madad Abbas. To find out, please join us tomorrow at 8 p.m. Indian Standard Time on our OnePlay Sports Networks. Again, before I leave you, I have to say, convey a friendly reminder to you to like our page, to follow our page, to subscribe, such that you can keep up to date with all the content that we produce for you on a daily basis, lockdown or no lockdown. It's been a pleasure to speak with Mr. Satyaji Chaurasia on this inaugural episode of Fitness Fanatics. We have a jam-packed lineup for you the rest of the week as well. So stay tuned on our pages to make sure that you're catching up with all the content that we'll be bringing your way every single day. Until next time, have a good night. Cheers.